बताइए क्या प्रॉब्लम हो रही ये इधर लेग में प्रॉब्लम, कुछ यहाँ नी में प्रॉब्लम, जॉइंट ये फर्स्ट नीचे है? प्लांटर पेशाइटिस का इशू है, हाँ हाँ, साथ में प्लस ये यहाँ काफ में पेन है, काफ में पेन है, बैक में पेन है। बैक लोअर बैक में। कब से हो रहा है ये हो गया डॉक्टर साहब एक सवा महीना। अभी क्या करते हो, मतलब कैसे शुरू हुआ है? एक्सरसाइज वगैरह करते हो क्या? हाँ एक्सरसाइज वगैरह करते हैं। मतलब जिम में हाँ। कोच हैं आप? हैं? जिम में कोच हैं? हाँ हाँ हाँ। अच्छा, ठीक है। और एक्सरसाइज जैसे करते हैं तो ड्यूरिंग एक्सरसाइज भी पेन होता है, और ये आफ्टर एक्सरसाइज आपको कभी कभी फील होता है? कभी कभी ड्यूरिंग वर्कआउट भी होता है और कभी कभी आफ्टर वर्कआउट भी हो जाता है। एक बार लेट चाहिए मैं आपको उल्टा लेट, सीधा उल्टा लेट, थोड़ा सा लेग डीप करके आपका ना ये टीआई इलियम है, मतलब कि ये जो इलियम है ना, ये ऊपर की तरफ उठा हुआ है और ये नीचे की तरफ ऐसे, तो उसकी वजह से आपको यहाँ पर बैल रेडियस पेन का, उसी से कभी कभी लेग्स में भी रेडियस होता है। और तो आपका जो पैरा स्पाइनस मसल है ना, दोनों साइड का ये यहाँ पे भी कभी स्टिफनेस और डलनेस रहती है। अच्छा, लेकिन आपका इस तरफ का पैरा स्पाइनस जो मसल है वो काफ़ी टाइट है। तो ये लूजन अप करना पड़ेगा, हाँ। फ्लेक्सिबिलिटी। थोड़ा मैं रिलीज करता हूँ, एडजस्ट कर लो तो उससे भी फर्क पड़ेगा। इधर की तरफ हैवी लगता है, इस साइड में यहाँ पे आप टर्न कर लो मेरे साइड में, मेरे साइड टर्न कर लो, थोड़ा सा और आगे आइए। थोड़ा और आगे जाइए, रिलैक्स होने दीजिए बॉडी को। बैठिए और टर्न हो जाए। सीधा लेटे
बॉडी को मेरे ऊपर ड्रॉप करना है, ठीक है? ड्रॉप कर लो पूरी बॉडी मेरे ऊपर, एल्बो को थोड़ा क्लोज कर लो। मेरे को बैठिए। बॉडी को सीधे बैठिए। Breathe out. Breathe out. Relax. Breathe out. Body नहीं उठाना है ना? Body नहीं उठाना। Relax. Okay. कैसा लग रहा है आपको? बहुत बढ़िया। खड़े होकर देखिए, सामने रख के देखिए, सामने कैसा लग रहा है? मूवमेंट में बढ़िया लगता है। अभी शोल्डर वगैरह रिलैक्स लग रहा है थोड़ा, इतना पेन तो नहीं है अभी? ना ना पैर के पंजे में ना ठीक लग रहा है? कोई नहीं। ठीक।